बजे भी आ जाओ तो बाहर आना। जैसे 2 बजे पहुंचना था तब 2:30 बजे, आधा घंटा लेट हो गया। अब हम उड़ान के लिए तैयार हैं। कृपया अपने विंडो शेड खोले रखिए। उड़ान लेते समय कैबिन की बत्तियां मध्यम की जाएंगी। यदि आप पढ़ना चाहें तो ऊपर लगे पैनल की बत्तियों का प्रयोग कर सकते हैं। धन्यवाद। May we have your attention please? The aircraft is now ready for takeoff. Please ensure that window shades are kept in the open position. We will be dimming the cabin light.